नमस्कार साथियों, ये हमारा एक विंडो एसी है जिसमें हमको शिकायत मिली है कि मशीन हमारा बंद हो जा रहा है। और पहला तो इसमें सर्विस रिक्वायरमेंट है जो इसका कूलिंग को लेस कर दे रहा है, और दूसरा क्या है वो चीज़ दिखाने का प्रयास करूँगा। देख सकते हैं, जब हम किलोमीटर को चेक करेंगे तो इसका एम्पियर 10 था, 10 से 11 हुआ, धीरे धीरे अभी इंक्रीज हो रहा है। इसका मतलब क्या है कि इसमें रनिंग कैपेसिटर वीक है, उसको हम चेंज करेंगे और कंप्लीट सर्विस करेंगे तो हमारा ये मशीन ठीक हो जाएगा, प्रॉपर ठीक चलने लगेगा। अक्सर होता क्या है कि गर्मी के मौसम में विंडो एसी पे रनिंग कैपेसिटर ओवरलोड करता है,